नमस्कार दोस्तों, यूब्रेक एफिक्स चैनल पे आप लोगों को स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों को दिखाएंगे यहाँ पर कुचिने का ये जो है मिक्सर ग्राइंडर का यहाँ पर आप लोग को अनबॉक्सिंग और रिव्यू देंगे। यहाँ पर ये जो है विक्टर 500 आप लोगों को मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट में अवेलेबल है फ्रेंड्स। आप लोगों को डिस्क्रिप्शन लिंक में जो आ जाएगा आप लोग इसको चेकआउट कर सकते हो। तो इसमें से आप लोगों को 3 जार आप लोगों को स्टेनलेस स्टील के साथ आप लोगों को मिलता है। इसका जो है फ्रेंड्स आप लोगों को बता दूँ मार्केट प्राइस यहाँ पर 3600 रुपये में मिलता है फ्रेंड्स। आप लोगों को बता दूँ मैं बेस्ट बाय लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन दे देंगे। तो इसको अनबॉक्सिंग करके देखता हूँ। तो ये देखिए आप लोग इसको जो अनबॉक्सिंग करने के बाद सबसे पहले आप लोगों को जो है यहाँ पर मिलता है ये जो है मिक्सर ग्राइंडर, यहाँ पर रेड कलर में अवेलेबल है सिर्फ, ठीक है। तो ये जो है बहुत ही हल्का वेट है फ्रेंड्स, और यहाँ पर जो है वैल्यू फॉर मनी है। किस लिए बता रहा हूँ फ्रेंड्स, आगे आप लोग को पूरा वीडियो देखेंगे तो मालूम पड़ जाएगा। तो गाइस इसमें जो है आप लोगों को वारंटी वगैरह क्या है नहीं है सब बताएंगे फ्रेंड्स, इसीलिए ये जो है वैल्यू फॉर मनी है फ्रेंड्स। आप लोगों को बता दूं इसमें आप लोगों को जो 3 जार आप लोगों को मिलता है। यहाँ पर आप लोगों को देखिए इस पैकेट को मैं यहाँ पर रखता हूँ, उसके बाद एक एक करके आप लोगों को विस्तार से बताता हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए इस पैकेट में आप लोगों को जो है 3 जार का यहाँ पर मिल जाता है, 1, 1.5 और यहाँ पर जो है 200 ml का आप लोगों को जो जार मिल जाता है। 1 लीटर 600 ml और यहाँ पर 200 ml का। सो गाइस यहाँ पर इसको काट करने के बाद आप लोग को इसमें जो है इसका जार का ढक्कन वगैरह यहाँ पर जो हाई मटेरियल प्लास्टिक यहाँ पर यूज़ किया हुआ है फ्रेंड्स। तो आप लोग घबराने की जरूरत नहीं है फ्रेंड्स, आराम से आप लोगों को लॉन्ग लास्टिंग ये होने वाला है फ्रेंड्स। कुचिना बहुत ही यहाँ पर जो है जाने माने ब्रांड में होता है फ्रेंड्स, वो है आप लोगों को यहाँ पर जो चिमनी वगैरह वो लोग बनाते हैं बहुत ही बढ़िया होता है। यहाँ पर ये देखिए ये वाला आप लोगों को मिल जाता है फ्री में। ये जो स्टेनलेस स्टील के साथ ये जो है प्लास्टिक का जो कैप है फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया कैप यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है, बहुत ही टाइट फिट है। सो गाइस यहाँ पर देख ही सकते हो इसमें जो है 3 आप लोगों को यहाँ पर एक बक्स में ही दे दिया है। तो यहाँ पर देखिए स्टेनलेस स्टील, और यहाँ पर जो बड़ा वाला 1 लीटर है उसमें जो है आप लोगों को 1, 2, 3, 4, 5, 6 ब्लेड आप लोगों को इसमें से मिल जाता है फ्रेंड्स। नीचे का ये भी बहुत ही बढ़िया है, यहाँ पर रबर और यहाँ पर जो प्लास्टिक यूज़ किया हुआ है। हैंडल भी ग्रिपिंग के लिए बहुत ही अच्छा है, मतलब एक यहाँ पर जो है मतलब अच्छा क्वालिटी यहाँ पर लग रहा है। यहाँ पर छोटा वाला जो जार यहाँ पर यूज़ किया उसमें 4 ब्लेड आप लोगों को मिलता है। तो यहाँ पर आप लोगों को एक बेनिफिट मिल जाता है, बाकी जो यहाँ पर जो मिक्सर ग्राइंडर है उससे यहाँ पर बहुत ही बढ़िया ब्लेड यूज़ किया हुआ फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पर ढक्कन वगैरह आप लोगों को मिल जाता है तीनों के। आप लोग यहाँ पर देखिए बहुत ही टाइट फिट होगा, मैं यहाँ पर फिट करके दिखाता हूँ। उसके बाद आगे फ्रेंड्स इसको यूज़ करके आप लोगों को दिखाएंगे कितना सेकंड कितना मिनट में यहाँ पर जो है आप लोगों को यहाँ पर जो है मिक्सर ग्राइंडर आप लोगों को यहाँ पर मिक्स करके यहाँ पर जो है ये जो है पाउडर करके आप लोगों को देगा एकदम हर एक। यहाँ पर देखिए इसमें बहुत ही टाइट फिट हो रहा है फ्रेंड्स। तो ये वैल्यू फॉर मनी किस लिए फ्रेंड्स आप लोगों को बता दूँ फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए ये जो है बजट में आप लोगों को मिल जाता है, अंदर 2000 में आप लोगों को मिल जाता है। कभी कभी ऑफर में ये जो है 1700-1800 भी से आप लोग की ये जो है आराम से बाई कर सकते हो फ्रेंड्स। रेड कलर में बहुत ही बढ़िया है, यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हो। यहाँ पर जो है आप लोग यूजर मैनुअल गाइड कम यहाँ पर जो है वारंटी कार्ड आप लोग को मिल जाता है, जिसमें आप लोगों को जो डेट वगैरह जिसने खरीदा है उसका डेट वगैरह आप लोग यहाँ पर मेंशन करके आप लोग रख सकते हो आराम से, आप लोगों को यहाँ पर जो है याद रखने के लिए, ठीक है ना। तो ये आप लोग जो है यहाँ पर आप लोग को ऊपर में जो यहाँ पर रिंग टाइप का मिल जाता है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी यहाँ पर हार्ड मटेरियल यूज़ किया हुआ है फ्रेंड्स। और ये जो है जो फिनिशिंग दिया हुआ है रेट में एकदम ग्लॉसी फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया है। और यहाँ पर 3 पिन प्लग आप लोग को यूज़ करने के लिए मिल जाता है फ्रेंड्स, जो आप लोग का अर्थिंग बॉडी यहाँ पर जो है नहीं होगा फ्रेंड्स। अर्थिंग के लिए आप लोग यहाँ बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट दिया हुआ है। नीचे जो है यहाँ पर जो चिपक जाता है फ्रेंड्स, बहुत ही मतलब अच्छा ग्रिपिंग यहाँ पर ABS आप लोगों को मिल जाता है इसमें। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो प्रोटेक्शन आप लोग को मिल जाता है, मतलब ये ज़्यादा हीट हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली कट ऑफ कर देगा आपका ये जो है 10-20 मिनट बाद, या आप लोग जो ठंड हो जाएगा मोटर उसके बाद आप लोग यूज़ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर 1, 2, 3 गार्ड आप लोग को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर जो है ऑफ का स्विच भी मिल जाता है फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो स्पीड 1, 2, 3 आप लोगों को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर ऑफ का स्विच में ऑफ करने के हो जाएगा, ठीक है। घुमा के आप लोग स्पीड बढ़ाना पड़ेगा। सो गाइस यहाँ पर मैं यहाँ पर फिट करता हूँ, बहुत ही बड़े से फिट हो जाता है फ्रेंड्स। उसके साथ साथ फ्रेंड्स इसमें जो है वैल्यू फॉर मनी इसीलिए है फ्रेंड्स, आप लोगों को बता 2 साल का इसका वारंटी मिल जाता है पूरा इस मशीन का, मिक्सर ग्राइंडर का। उसके बाद 5 यहाँ पर जो साल जो है 5 साल यहाँ पर आप लोगों को जो है ये जो है मोटर का कंपोजर का यहाँ पर आप लोगों को जो है वारंटी मिल जाता है। तो गाइस अभी जो है मैं पर देखिए प्याज यहाँ पर जो है ऑनियन है मेरा, यहाँ पर जो है ये इसको मैं ग्राइंडर करेंगे एकदम, ठीक है। तो ये मैं लगाया, उसके बाद इसको ऑन करेंगे फ्रेंड्स। कितना मिनट, मतलब 1 मिनट भी नहीं लगता फ्रेंड्स, एकदम आप लोगों को यहाँ पर पाउडर टाइप का बना के आप लोगों को यहाँ पर दे देगा फ्रेंड्स। आप लोगों को बता दूं सो गाइस इसको खरीदना चाहिए तो डिस्क्रिप्शन लिंक में जो वहाँ जाकर आप लोग खरीद सकते हो। वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा फ्रेंड्स। आप लोगों को बता दूं आप लोग को यहाँ पर जो है
ये जो बहुत ही बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर मिलता है फ्रेंड्स। देखिए कितना कम नॉइस यहाँ पर आप लोग देखने मिलता है फ्रेंड्स। देखिए कितना नॉइस यहाँ पर कम है, देखिए, ठीक है। सो गाइस इसी तरह वीडियो के चैनल को सब्सक्राइब कर, वीडियो को पसंद तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। सो गाइस यहाँ पर देखिए पूरा एकदम ये ग्राइंडर होके आप लोगों को यहाँ पर जो है मिल जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। इसको खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से खरीद सकते हो। सो गाइस मैं मिलता हूँ दूसरे वीडियो में दूसरे टॉपिक पे, तब तक के लिए जय हिंद। सो गाइस यहाँ पर लास्ट फिनिशिंग में आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा इसका रिजल्ट। देखिए एकदम बढ़िया सा यहाँ पर आप लोगों को मिल जाता है रिजल्ट।